वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फ्रेंड्स। 0.5 एक्सपो हो रहा है ये धमतरी में सीजी। आज फर्स्ट दिन है उसका और हम अभी साउंड टेस्टिंग देखेंगे उसका ब्लू बेस का। वो देव कैबिनेट का अभी साउंड टेस्ट करने वाले हैं। ब्लू बेस का टेस्ट होगा अभी साउंड का। अभी साउंड टेस्ट होने वाला है दोस्तों। इधर पूरा लाइट का सेटअप लगा है। ये उषा लैम्प की तरफ से है, जगमग लाइट की तरफ से है, मोनी लाइट लगा है, स्टैंड कंपनी का है, सब कंपनी का इधर लाइट्स पे चल रहा है अभी। ठीक है दोस्तों, ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। ये एक छोटा सा वीडियो बना के डाला हूँ।